आप हरियाणा का भी देखोगे जब भी गृहमंत्री अमित शाह के या जेपी नड्डा के या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के जब दौरे हुए एक अघोषित आपातकालीन जैसी स्थिति mm. जिस भी जिले में इनको जाना होता था वहां पे जो तो किसान यूनियन के मेन जो डेढ़ सौ दो सौ वर्कर हैं mm. उनके घरों में एक दिन पहले से ही पुलिस फोर्स सीआईए की टीमें भेज के mm. उनको घर पर ही नजरबंद कर देते थे कि उनको थाने में ले जाके डिटेन कर देते थे भाई हम कोई उनका विरोध करने नहीं जा रहे थे वहां पे हम तो यही तो पूछने जा रहे थे ना सवाल पूछने जा रहे थे लोकतंत्र का मतलब क्या होता है तो लोकतंत्र का मतलब यही तो होता है ना कि पांच साल पहले या दस साल पहले जो सरकार ने वायदे किए थे और उन वायदों के नाम पे वो सत्ता में आए थे दस साल में या पांच साल में उन्होंने कितने वायदे पूरे करे और कितने नहीं करे ये तो पूछना हक हाँ है ना अब प्रधानमंत्री जी कहते थे भाई 2022 तक किसानों की आय दोगुनी करेंगे तो कौन से किसानों की आय दोगुनी करी अगर देश का किसान अगर ये पूछने उनसे जाना चाह रहा है तो इतना डर क्यों लगता है उनको वो ढाई सौ ढाई सौ हरियाणा में देख लो आप दो सौ कंपनियां स्पेशल बुलाई सेंट्रल फोर्सेज की बुलाई पंजाब में ढाई कंपनियां सेंट्रल फोर्सेज की बुला रखी है एक रिपोर्ट में पढ़ रहा था यहाँ पे गुजरात की भी सात कंपनियां गुजरात पुलिस की बुला रखी है अरे भाई सेंट्रल फोर्स आपने बुला ली पंजाब की फोर्स है हरियाणा में हरियाणा की फोर्स है फिर तो आपको गुजरात की अलग से फोर्स बुलाने की आपको क्या आवश्यकता पड़ेगी क्या आपको सेंट्रल फोर्स पर तो भरोसा नहीं एक बात दूसरी बात ये सारे किसानों की तरफ आप देखो आपके कैमरे के माध्यम से इनके पास सिर्फ किसान ही झंडे हैं ना इनके पास कोई असला ना इनके पास कोई और कोई हथियार अरे भाई ठीक है हमारा प्रधानमंत्री जी से हमारा कोई निजी विरोध नहीं है विरोध गलत पॉलिसियों को लेके है उनकी पॉलिसी गलत है जो प्रो कॉरपोरेट पॉलिसी है उनकी जो किसान के विरोध में पॉलिसी है जो उन्होंने प्रधानमंत्री बनते ही जो फसलों पर मिलने वाला बोनस था जो स्टेट गवर्नमेंट देती थी वो पंद उन्होंने बंद कर दिया उन्होंने एमएसपी गारंटी कानून नहीं बनाया उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट दे दिया कि भाई हम स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट लागू नहीं कर सकते हमारा बजट बिगड़ जाएगा लेकिन दूसरी तरफ साढ़े चौदह लाख करोड़ रुपया बड़े बड़े कॉर्पोरेट घरानों का एनपीए कर दिया ये सवाल पूछने जाना चाह रहे हैं कोई निजी लड़ाई या कोई पर्सनल रंजिश ना तो उनकी हमारे साथ ना हमारी उनके साथ है ये पॉलिसी की लड़ाई है ये विचारों की लड़ाई है तो विचारों की लड़ाई फिर आपस में बहस के माध्यम से ही तो होनी चाहिए ना अगर पांच मैं ये कह रहा में हरियाणा में भी जब गृह मंत्री अमित शाह जी आए थे मोदी जी आए थे अभी पंजाब में भी वो आ रहे हैं अगर पांच बंदे हमारे लीडर्स तो ये तक कह रहे हैं भाई ये काम कर लो तुम्हें बिल्कुल इतना ही अगर तुम डर लगता है अगर छप्पन अच्छा इंच की छाती वाले प्राइम मिनिस्टर को तो ठीक है भाई पांच बंदे आप हमारे ले जाओ बीच में शीशा कर लेना फिर हमारे सवालों का जवाब दिलवा दो ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਕਤ ਕੀ ਆਉਂ ਇਸ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਅਭੀ ਉਹ ਮੈਂ ਬਾਤ ਕੀ ਕਰਾਉ ਆਬ ਪਹਿਲੇ ਸਿਧਾਂਤ ਦੀ ਬਾਤ ਹੋਤੀ ਹੈ ਕਿ ਅਬ ਜੋ ਲੈਕਸਰੋ ਮੇ ਪੰਜਾਬ ਮੇ ਉਹਨੂੰ ਰੋਕ ਰਹੇ ਆ ਹਨ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਨੇ ਨੂੰ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਸਿਧਾਂਤ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਹੱਕ ਹੈ ਅਸੀਂ ਵੋਟ ਮੰਗ ਸਕਦੇ ਆ ਜੇਕਰ ਕਿਸਾਨ ਦਿੱਲੀ ਵੱਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਹੱਕ ਮੰਗਣ ਲਈ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਸਰਧਾਨ ਨੂੰ ਕੀ ਜਿਹੜੀ ਕੇਸ ਪਹੁੰਚੇ दो तो मैं यही बात कह रहा हूं अकेले पंजाब में सवाल जवाब नहीं हो रहे हरियाणा में भी खूब सवाल जवाब कर रहे हैं आपने देखा अगर मैं पूर्व मुख्यमंत्री जिन्होंने शुभकरण सिंह को गोली मरवाने का आदेश दिया था मनोहर लाल खट्टर जी वो अपने करनाल लोकसभा कॉन्स्टिट्युएंसी की आप कहीं भी बात कर लीजिए एक भी गांव में अंदर नहीं घुस पाए एक भी गांव के अंदर नहीं घुस पाए इतनी हिम्मत नहीं हो रही उनकी लोगों में इतनी नाराजगी है अभी एक ब्राह्मण समाज का सम्मेलन था वहां जाके वो जयंती मना रहे थे परशुराम जी की तो वहां जाके वो भाषणबाजी करने लग गए तो लोगों ने ही रोक दिया कि राजनीति मत करो यहाँ पे ये सामाजिक प्रोग्राम है तो हमारा ये कहना है जैसे इनका संवैधानिक अधिकार है वोट मांगना उसी तरीके से अपने देश की राजधानी में अपने प्रधानमंत्री के पास जाके उनके खुद के वादे याद दिलाना लोगों का भी अधिकार है لیکن انہوں نے لوگوں کے حق کو کچلنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی کیلے بچھا دی زہریلی گیسوں کا استعمال کیا گولیاں چلائی لیکن پھر بھی کسان شانتی پر طریقے سے نی ہتھے ان سے سوال پوچھنے جا رہے ہیں یہ لوکतांत्रिक حق ہے جو کسانوں کو دیا جاتا ہے بالکل جی اے سن ساڈے نال ہریانہ دے جڑے نیتہ نے کسان اگوں نے انہاں دا بھی کہنا ہے کہ کساناں دا بھی ستھانک ٹھک ہے اپنے جڑے ਸਵਾਲ ਨੇ ਉਹ ਕਰਨ ਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਵਾਅਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ 2024 ਤੱਕ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆਮਦਨ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਦੁੱਗਣੀ ਕਰ ਦਾਂਗੇ ਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜੇ ਐਮਐਸਪੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂ ਹੋਰ ਫਸਲਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁੱਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨੇ ਕਿਸਾਨੀ ਮੰਗਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਨਾ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹਥਿਆਰ ਨੇ ਸਿਰਫ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਝੰਡੇ ਨੇ ਉਹ ਡੰਡਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਏ ਹੋਏ ਨੇ ਅਸੀਂ ਛੱਡ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਸੰਵਿਧਾਨਕ ਹੱਕ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਮਰੇ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਪਟਿਆਲੇ ਜੋ ਰੈਲੀ ਕਰਨ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਕਰਨ ਲਈ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਹੁਣ ਤੱਗਾ ਮੰਡੀ ਤੋਂ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀ ਰਵਾਨਗੀ ਹੋਊਗੀ ਦੇਖਣਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਤੱਕ ਜਾਣ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਜੇਕਰ ਨਾ ਜਾਣ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਤਾਂ ਟਾਕਾ ਸਿੰਘ ਕੋਟਰਾ ਨੇ ਸਾਫ਼ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪੂਰਾ ਸਪਸ਼ਟ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਇਹ ਵੀ 2 ਟੀਮ ਹੈ ਦੇਖਣਾ ਹੋਵੇਗਾ ਹੋਰ ਵੀ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ